तो आप देख सकते हैं दोस्तों, प्रोग्राम 1 में आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्मल दिया हुआ है। तो नॉर्मल में आपका नॉर्मल ही कपड़ा धोएगा, और जेंटल जो उलन साड़ी जो स्वेटर है, साड़ी है, आप उसको धो सकते हैं। और क्विक वॉश में दोस्तों कम कपड़ा और कम गंदा कपड़ा, इसमें आप क्विक वॉश में धो सकते हैं। क्योंकि हमारा कपड़ा कम हो और कम गंदा हो तो उस क्विक वॉश में आप दोस्तों अपना कपड़ा धो सकते हैं, क्योंकि उसमें बहुत फास्ट आपको कपड़ा मिलेगा। और स्ट्रॉन्ग में दोस्तों बेडशीट हो गया, जीन्स हो गया, वो कपड़ा धो सकते हैं। अब दोस्त